आज मैं गया था जंगल में और वहाँ पे मुझे डबल टायर मिला और बस इतना ही नहीं, इसके सामने तो दो बड़े वाले टायर भी मिल गए और इसके सामने तो एक टूटा फूटा ट्रक भी मिल गया और फिर मैं इसे उठा लाया। लेकिन गाइस जिसे जंगल में किसने फेंक दिया, अरे अब जो भी हो जाए, अब तो ये मेरा हो गया है, लेकिन इनका मैं करूँ क्या। चलो इन वाले दोनों टायर को इसके नीचे लगा देते हैं, फिर तो ये ट्रक बहुत ही ज्यादा बढ़िया लगेगा और मॉन्स्टर ट्रक की तरह। अरे देखा, आप लोग तो लाइक करना ही भूल गए, जल्दी से लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लो, शर्माने का कोई बात नहीं है। और अभी मैं सबसे पहले इसके आगे वाले टायर को लगा देता हूँ और बाद में इनके पीछे वाले टायर को भी लगा देंगे। मैंने इसके पीछे दो बड़े टायर लगाए और आगे मैं इन डबल टायर का यूज किया है और ये तो मस्त दिख रहा है। आपने वीडियो को लाइक कर दिया, थैंक यू।